इस सवाल को ध्यान से देखोगे तो ऊपर सभी जगह में 1 1 1 है और नीचे लगातार संख्याएं हैं 2 3 3 4 4 गुणित 5 ऐसा लगातार संख्या है। जब भी ऐसा सवाल रहेगा इसका आंसर ओरल होता है, पहला संख्या और अंतिम संख्या दोनों को माइनस कर दो। जैसे ये हो गया, पहले में क्या है देखो 1/2 इंटू 3 3 इंटू 4 4 इंटू 5 है, तो पहला संख्या 1/2 माइनस अंतिम संख्या 1/10, तो इसका एलसीएम 10 हो जाएगा 5 - 1 माने 4/10, तो ये हो जाएगा 2/5 माने ऑप्शन ए इसका आंसर।